अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप आईफोन की वायर को कैसे रिपेयर कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता है, कभी वायर यहाँ से टूट जाती है, कभी यहाँ से टूट जाती है, तो ये मसले मसाइल चलते रहते हैं। तो आइए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और आपको बताते हैं कि वायर कैसे रिपेयर कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको वायर चेक करवाता हूँ क्या है, ये चलती भी है कि नहीं। तो देखिए दोस्तों कि ये वायर बिल्कुल भी नहीं चल रही। तो आइए इसको रिपेयर करते हैं। तो इसको रिपेयर करने के लिए सबसे पहले हमें एक टाइप ए टू आईफोन का कनेक्टर चाहिए होगा। उसके बाद हमें एक टाइप ए केबल चाहिए होगी। तो सबसे पहले हम इस वायर को कट कर लेते हैं यहाँ से। के ऊपर से इंसुलेशन को उतार दिया। अब इसके अंदर से 4 वायर निकली हैं, एक है रेड, एक वाइट और एक ग्रीन और एक ये नेगेटिव वायर। तो आइए इसका कनेक्शन करते हैं टाइप ए केबल के साथ। मैंने प्लास्टिक के अंदर से इस पिन को निकाल लिया है। अब हम इसका कनेक्शन करते हैं। कनेक्शन कुछ इस तरह के, इसकी ये वाली जो वायर है ये पॉजिटिव है, इस पे रेड वायर आएगी। इसके साथ वाली जो वायर है इस पे वाइट वायर आएगी। उसके साथ वाली जो वायर है तीसरे नंबर वाली, उस पे ग्रीन वायर आएगी। और जो मैंने आपको नेगेटिव वायर बताई थी वो एंड वाले टर्मिनल पे आएगी। तो चलिए इसका कनेक्शन कर लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने वायर्स का कनेक्शन कर दिए हैं। अब मैं इस वायर को, पिन को इसके अंदर फिक्स कर देता हूँ। तो दोस्तों मैंने इस वायर को इस पिन के साथ अटैच कर दिया। अब इसके आगे मैं ये वाली पिन लगा दूंगा। अब मैं आपको टेस्टिंग करवाऊंगा इस वायर की। तो चलिए देखते हैं। मैंने इस वायर को अडॉप्टर में लगा दिया। अब मैं आपको इसको चेक करवाता हूँ। तो दोस्तों ये देख सकते हैं आप, बड़े अच्छे से चार्जिंग कर रही है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। मुझे इजाज़त दीजिए। ओके, अल्लाह हाफिज़।